الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وفي حديث إنما بعثت معلما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين برادران اسلام اور میرے عزیز بھائیوں، جیسا کہ آپ حضرات بخوبی جانتے ہیں، یہ جو مہینہ چل رہا ہے یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور اتفاق سے آج جو تاریخ ہے وہ بھی 12 تاریخ یعنی 12 ربیع الاول ہے۔ کائنات میں یہ مہینہ اور یہ تاریخ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اللہ رب العزت نے اس مہینے اور اس دن میں ایک ایسی عظیم شخصیت دنیا میں مبعوث فرمائی کہ جس شخصیت اور جس نبی کی نبوت کا اقرار اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر ان سے پہلے جتنے نبی آئے سب کے پاس ان کی نبوت کا اقرار کروایا، اور یہ وہ نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کا نور نبوت جس وقت سے جس نبی اور جس خاندان میں چلا اس وقت سے لے کر ان کے والد محترم حضرت عبداللہ تک کسی نے بھی بدکاری نہیں کی۔ یہ وہ نبی ہے کہ جس کے نسب نامے میں اول سے لے کر آخر تک کوئی غلطی نہیں، جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ آپ کے والد، ان کے والد وہاں سے لے کر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک سب محفوظ، کوئی نبی ایسا نہیں ہے کہ جن کا نسب نامہ محفوظ ہے، یا کوئی انسان دنیا میں ایسا نہیں ہوگا کہ جس کا نسب نامہ محفوظ ہو، لیکن سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم واحد ایسے نبی ہے کہ جن کا نسب نامہ بھی محفوظ۔ اللہ پاک نے ایسے نبی کی امت میں ہمیں بنا کے بھیجا ہے، اور ایسا امت ہی بنایا ہے ایسے نبی کا کہ جس کی شان یہ ہے کہ جن کا اٹھنا، بیٹھنا، سونا، بولنا، کھانا، پینا سب محفوظ، پوری زندگی کے ہر لمحہ محفوظ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب انبیاء کی پشت سے منتقل ہو کر آتے تھے تو ہر نبی کی پیشانی پر نور نبوت ہوتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ہاشم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پر دادا تھے، عجیب بات لکھی ہے سیرت نگاروں نے کہ جب حاکم جو ہے
बाजार में एक मर्तबा जा रहे थे तो एक यहूदी औरत जो आसमानी किताबों की जानने वाली थी वो मिली और फरमाया कि मैं आपको सौ ऊंट हदीये में देती हूं, एक रात मुझसे गुजारो। उल्टा यहां तो मर्द ऑफर करता है कि मैं आपको इतना दूंगा, यहां सामने से ऑफर हो रही है कि मैं आपको 100 ऊंट दूंगी। अब जाहिर बात है कि हाशिम जो है वो कोई ऐसे खानदान से नहीं थे। फरमाया कि मैं कोई ऐसा वैसा आदमी नहीं हूं, अगर यही इरादा है तो निकाह कर लेते हैं। तो कहा नहीं। उसने कहा कि आप भी माफ करना, मैं कोई ऐसी वैसी औरत नहीं हूं, मैं एक ऊंचे खानदान से आ रही हूं। फिर बात रफा दफा हो गई, थोड़े वक्त के बाद वही औरत फिर उनको मिली और उसने उस वक्त कहा कि मेरा मंशा उस वक्त ये था कि मैं पहली किताबों के हवाले से आपकी पेशानी पर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर नबूवत को देख रही थी, अब वो नूर आपकी बीवी सलमा ले गई। यही बेईन ही वाकया जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला के साथ भी यही वाकया पेश आया। जब आप मक्का की गली में तशरीफ ले गए एक मतलब बाजार में, वो एक औरत बेईन ही वही बात जो उनके दादा से कही थी अब्दुल्ला से कही गई। हजरत ने फरमाया कि मैं ऐसा वैसा आदमी नहीं। उस औरत ने भी यही जवाब दिया और फिर वही जवाब उनको मिला कि ये नूर जो है आमिना ले गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत एक अजीब अंदाज में अल्लाह पाक ने फरमाई है। जब आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि आम मतन जो हमल की तकलीफें औरतों को होती है, 9 महीना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पेट में रहे, लेकिन कोई बोझ और कोई तकलीफ मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमल से नहीं। ये सीरत हम पढ़ते ही नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत किस अंदाज में हुई, क्या उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से इनामात मिले। जब दुनिया में तशरीफ लाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके साथ क्या मामला फरमाया। हमें अफसोस इस बात का है कि हमारे नबी की सीरत भी हमें मालूम नहीं। तरीकों को, आमाल को, अहकाम को तो हमने भुला दिया। चुनांचे फरमाती है कि जिस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हो रही थी तो आम मतन बच्चे नापाकी के साथ माँ के पेट से आते हैं। सीमा जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश के वक्त मौजूद थी दायम। वो फरमाती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल नहला दोहला कर अल्लाह के यहां से उनकी माँ के पेट से आए थे, कोई नापाकी नहीं बदन पर, कोई नापाकी नहीं। और अजीब बात फरमाते हैं कि सीरत में आता है और किताबों में आता है, हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खतना के साथ दुनिया में भेजा गया। खतना होकर ऐसे नबी हमें मिले हैं, ऐसे नबी मिले हैं कि जिनकी, और आगे फरमाते हैं कि जब जब जैसे जैसे माँ के पेट से निकले, ये सीरत सुननी तो बहुत अच्छी लगती है, बयान करने भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन सीरत को अपनाना, अहकाम को अपनाना ये असल काम है, ये असल काम है हमारे लिए। फरमाते हैं कि जैसे जैसे आप दुनिया में आए, जितना जितना बदन दुनिया में जाहिर हुआ, पूरा कमरा नूर से मुनव्वर होता गया। और जैसे ही आप दुनिया में मुकम्मल तशरीफ ले आए, और सबसे पहले जब उनको उठाकर बिस्तर पर अलग से रखा गया, अच्छा एक अजीब बात के नार भी कटी हुई थी, नार जुदा करने की भी जरूरत पेश नहीं आई जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और सबसे पहले
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अलग किया गया मां से तो आप सजदे में गिर गए। अभी तो पैदाइश के 10-15 मिनट भी नहीं हुए थे, 10-15 मिनट भी, और आप सजदे में गिर गए। और सजदे से जब उठे तो आपने आसमान की तरफ हाथ उठाकर जो है अल्लाह की हम्द व सना बयान की। एक अजीब मामला हुआ, ऐसा तो कभी नहीं होता था कि बच्चा जो है पैदा हो, पैदा होने के बाद फौरन सजदा करे, और इतना पाक साफ मख्तून। ये जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तसर पैदाइश के हालात, अजीब लिखा है, जितना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर लिखा गया उतना किसी के ऊपर नहीं लिखा गया दुनिया में। आपने सजदे करते हुए लोगों को इशारा किया इस बात की तरफ कि उम्मत मैं नमाज लेकर दुनिया में आने वाला हूं, आप भी नमाज की पाबंदी करना। लेकिन अफसोस कि उम्मत का 90% हिस्सा नमाज से दूर है, उम्मत का 90% हिस्सा नमाजों से दूर है। आप अंदाजा लगाएं कि हमारी कहीं और नहीं जाए, हमारी मस्जिदों का हम हाल देखें कि कितने लोग नमाजी हैं, कितने लोग नमाजी हैं। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुर्रतु ऐनिन फिस सलात, मेरी आंखों की ठंडक ये नमाज है। सिर्फ नबी के नाम पर जलसे और जुलूस कर लेना, नबी के नाम पर खिला देना या घरों पर जंदिया लगा देना, ये 12 रबीउल अव्वल का हक नहीं है, ये नबी की मोहब्बत का हक नहीं है। नबी की मोहब्बत का हक ये है कि उनकी सीरत को जिंदगी में उतारा जाए, नबी की मोहब्बत का हक ये है कि उनकी सीरत को अपनी जिंदगी के हर शोबे में बसाया जाए, हर शोबे में बसाया जाए। यहां पैदाइश से ही फौरन सजदे की तरफ इशारा किया और उम्मत को सबक किया कि उम्मत नमाज आने वाली है, नमाज की कदर करना। नमाज पढ़ोगे तो जिंदगी कामयाब, नमाज पढ़ोगे तो जिंदगी में नूर, नमाज पढ़ोगे तो सेहत और तंदुरुस्ती मिलेगी, नमाज पढ़ोगे तो दीन और दुनिया की खैर और बरकत मिलेगी, नमाज नहीं पढ़ोगे तो दुनिया भी अंधेरी, कब्र भी अंधेरी और आखिरत भी तुम्हारी बर्बाद। रोजे महशर के दिन सबसे पहले जो पूछ होगी वो नमाज ही की होगी। तो अर्ज हम ये कर रहे थे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत, अल्लाह पाक ने ऐसा नबी हमें जाहिर और बातिन दोनों एतबार से दिया कि जिसकी मिसाल कोई नहीं बयान कर सकता। हुस्न के एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिब हसन बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मा अहसन मिनक लम तरकत ऐनी वह अजमल मिन कलम तलिदिन निसा खुलिक्त मुबर्रअम मिन कुल्ल ऐबिन कअन्नमा खुलिक्त कमा तशा, कि दुनिया की किसी आंख ने आपसे ज्यादा हसीन नहीं देखा, दुनिया की किसी आंख ने आपसे ज्यादा हसीन नहीं देखा, दुनिया की किसी माँ ने आपसे ज्यादा हसीन नहीं जना, किसी माँ ने भी आपसे ज्यादा हसीन नहीं जना। और खुलिक्त मुबर्रअम मिन कुल्ल ऐबिन, और अल्लाह पाक ने आपको तमाम ऐब से पाक किया, तमाम ऐब से ऐसा आपको बनाया कि अन्नमा खुलिक्त कमा तशा, जैसा कि आप खुद अल्लाह को कह रहे हैं कि अल्लाह मुझे ऐसा बना ऐसा बना, ऐसा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको जाहिरी हुस्न दिया। सहाबा फरमाते थे कि हम 14 रात की चांद में जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रात में बैठते थे तो कभी चांद को देखते थे और कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देखते थे, और हम ये फैसला करने पर मजबूर हो जाते थे कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा 14 चांद से ज्यादा रोशन है। मेरे भाइयों, ऐसा नबी हमें मिला है, ऐसा नबी हमें मिला है। अब इस नबी की कद्र, इस नबी की शरीयत का पासो लिहाज, उनको जिंदगी में उतारना ये हमारे जिम्मे फर्ज और वाजिब है, फर्ज और वाजिब है। कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कि अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो।
من يطيع الرسول فقد اطاع الله. اللہ پاک فرماتے ہیں من يطيع الرسول فقد اطاع الله. وہ مقام اللہ رب العزت جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہے کہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے تو سمجھ لو کہ اس نے اللہ کی اطاعت کی. جو جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کی اس نے اللہ کی بھی اطاعت نہیں کی. یہ مقام قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہا ہے. آپ نے دنیا میں آنے کے بعد نبوت ملنے کے بعد جو حکم فرمایا, جو بات ارشاد فرمائی, انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے دنیا میں اس لیے بھیجا گیا ہے تاکہ میں اخلاق, دنیا میں جو اخلاق ہے ایک انسان کو دوسرے انسان کے ساتھ برتنا چاہیے اس کی تکمیل کروں. کیسے زندگی گزارنا ہے, ایک پڑوسی کو دوسرے پڑوسی کے ساتھ کس طرح رہنا ہے, ایک باپ کو اپنے اولاد کے ساتھ کس طرح رہنا ہے, اولاد کو ماں باپ کے ساتھ کس طرح رہنا ہے, کھیتی باڑی میں تم کو کس طرح زندگی گزارنی ہے, میاں بیوی کے ساتھ تم کو کس طرح زندگی گزارنی ہے, گھر زندگی کے ہر شعبے میں جو اخلاق کی ضرورت پیش آتی ہے اس اخلاق کی اتمام کے لیے, اس کو پورا کرنے کے لیے اللہ پاک نے مجھے بھیجا ہے. اس لیے میں نے دوسری حدیث پڑھی, انما بعثت معلما, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے, مجھے معلم بنا کر بھیجا ہے, مجھے استاد بنا کر بھیجا گیا ہے, تم سب کے سب میرے شاگرد ہو. اس لیے فرماتے ہیں کہ جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے بغیر کوئی چھٹکارا نہیں. جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے بغیر کوئی چھٹکارا نہیں. کوئی بندہ یہ چاہے کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقوں کو چھوڑ دوں اور کامیاب ہو جاؤں, این خیال استو محال استو جنون, یہ بالکل بیوقوفی کی بات ہے. خلاف پیمبر کسے راہ گزید, شیخ سعدی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں خلاف پیمبر کسے راہ گزید کہ ہرگز بہ منزل نہ خواہد رسید, کہ جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کے دامن کو چھوڑ کر جو بھی چلا وہ کبھی بھی منزل مقصود تک نہیں پہنچے گا, وہ کبھی منزل مقصود تک نہیں پہنچے گا. یہ نبی اللہ پاک نے ہمیں دیے ہیں اور سب ان کا محفوظ, زندگی کے ہر سکنات حسنات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کی محفوظ. اب ہمیں ہماری زندگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے, بتائے ہوئے اعمال, بتائے ہوئے کردار کے مطابق گزارنی ہے. آپ کسی بھی شعبے کو اٹھا کر دیکھ لیجئے, جیسا کہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی بھی حال میں نماز کو ترک نہیں کیا, کبھی بھی ترک نہیں کیا, اور ہم تھوڑے تھوڑے چھوٹے چھوٹے بہانوں سے نماز کو ترک کر دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں ہیں, آپ سے مصلی پر نہیں آیا جا رہا ہے, آپ دو صحابہ کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر نماز کے لیے آ رہے ہیں. قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باب میں فرماتے ہیں ہم نے آپ کے اگلے اور پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے, تو اب نماز کیسی؟ اور ہمارے متعلق تو کچھ بھی نہیں ہے, اور ہم جو ہے تھوڑے کوئی عذر نہیں ہوتا ہے, کوئی عذر نہیں ہوتا ہے, اس کے باوجود بھی وہ بندہ بہت ہی قابل افسوس ہے اور قابل ملامت ہے کہ جس کو دن میں ایک مرتبہ بھی اللہ کے سامنے سر جھکانے کی توفیق نہیں ملتی ہے. ایک مرتبہ بھی, آپ اندازہ لگائیں کتنے نوجوان ہیں, کتنے اندھیر عمر کے ہماری بستیوں میں ہیں کہ جن کے بدن میں رائے کے دانے کے برابر کوئی تکلیف نہیں ہوتی ہے, نمازوں کا پورا وقت گزر جاتا ہے لیکن اللہ کے سامنے جھکنے کی توفیق نہیں ملتی ہے. کل قیامت کے دن کیا جواب دیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان محشر میں حوض کوثر کے اوپر اپنی امتیوں کو وضو کے اعضاء سے چمکنے سے پہچان جائیں گے. صحابہ نے پوچھا کہ آپ ہمیں کیسے پہچانو گے؟
फरमाया कि तुम वुजू जो करो तो बड़ी अच्छी तरीके से वुजू करना, तुम्हारे आजाए वुजू हौजे और कौसर पर जो है चमकेंगे, मैं उससे पहचान लूंगा कि ये मेरी उम्मती है। अब हम नमाज में आएंगे ही नहीं तो हम कैसे उसमें हमारे आजा चमकेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत इस उम्मत के साथ जो है वो अगर बयान करने जाए तो ये वक्त नहीं है। चुनांचे हदीस में आता है कि हौजे कौसर के ऊपर जब फरिश्ते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उम्मत का एक बड़ा तबका जो है आपके हाथ से हौजे कौसर पीने के लिए आएगा, फरिश्ते जो है उनको रोकेंगे कि सुहकन सुहकन आप यहां से हटो, धक्का देंगे कि यहां से हटो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देंगे कि आने दो, मेरी उम्मत है आने दो। फरिश्ते फरमाएंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको नहीं मालूम आपके दुनिया से जाने के बाद उन्होंने आपके साथ कैसी बेवफाई की है, आपको नहीं मालूम कैसी बेवफाई की है। बताओ मेरे भाइयों क्या जवाब देंगे? हम ये लायक हैं, हम कह सकते हैं कि हम आपके उम्मती हैं, हम आपके गुलाम हैं, ऐसा कह सकेंगे? गुलाम तो सहाबाए किराम थे कि जिनकी जिंदगियों में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो अखलाक वो आदात और वो इताअत थी कि जो समंदर में अपने घोड़े को डाल देते थे समंदर पार कर जाते थे, क्योंकि गुलामे रसूल है, गुलामे रसूल है। हम तो सिर्फ गुलामी का सिर्फ झूठा दावा करते हैं, उनकी जिंदगियों में हकीकतन गुलामे रसूल थी। फरमाया जब समंदर में घोड़े डाल लिए घोड़े निकल गए, दस्त तो दस्त दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुलमात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। सहाबा की शान में किसी शायर ने कहा है कि दरिया भी नहीं छोड़े, क्योंकि वो असल गुलामे रसूल थे। अफ्रीका के जंगलों में गए, जंगल पूरा जानवरों से भरा पड़ा था, सहाबा की जमात थी। फरमाया दुश्मन सामने है, आप यहाँ नहीं कयाम कर सकते, पूरा पूरा जंगल जो है जानवरों से भरा पड़ा है। एक सहाबी खड़े हुए, फरमाया ए जंगल के जानवरों, हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं, हम अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए यहाँ पर आए हैं। तारीख गवाह है आज तक कि जंगल के जानवर उनकी इस आवाज को समझ गए। शेर अपने बच्चे को मुंह में लेकर, हाथी अपने बच्चे को मुंह में लेकर, हर तरह के बड़े से छोटे जानवर अपने अपने जानवर और छोटे बच्चों को लेकर जंगल को खाली कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के लिए कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने, इस शेर को अपनी जिंदगी में अपने सीने पर लिख लो कि वफा तूने मोहम्मद से तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। तुम्हारी तकदीर तुम अपने हाथ से बनाना, शर्त यह है कि तुम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में आ जाओ। आज उम्मत गुलामी तो बहुत दूर की बात, एक हुक्म नमाज को पूरा नहीं कर सकती तो वो कैसे अपने आप को कामयाब कह सकती है। जिनकी जिंदगियों में नबी की सुन्नत नहीं है, जिनके नौजवान में नबी की कोई सुन्नत का एक असर नजर नहीं आता है, जिस उम्मत के नौजवानों के लिबास, जिनके बाल, जिनकी वजाकता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकम्मल खिलाफ, वो कल कयामत में और कब्र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे वास्ता कर सकते हैं। हमें नहीं मालूम कब्र में तीन सवाल होंगे, जब बंदा दफनाया जाता है कब्र में सब घर वाले 40 कदम चले जाते हैं, पहला सवाल होगा मर रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है। हर इंसान के साथ कोई नहीं बच सकता, आदम अलैहि सलात व सलाम से लेकर कयामत की सुबह तक हर इंसान के साथ ये मसला पेश आने वाला है, फरमाया ये मर रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है। जिंदगी में नमाज होगी, जिंदगी में आमाल होंगे, जिंदगी में नबी की शरीयत होगी, नबी के अहकाम होंगे, वो कहेगा अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाद मुफस्सिरीन फरमाते हैं, मुहद्दिसीन, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को लाया जाएगा, दूसरा सवाल किया जाएगा मा तकूलु फी हाज़र रजुल, बात फरमाते हैं कि सवाल होगा मन नबी यू का, बात फरमाते हैं कि मा तकूलु फी हाज़र रजुल, इस आदमी के बारे में आप क्या कहते हैं, यानी ये कौन है। अगर जिंदगी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, वजाकता, चेहरा, बाल, लिबास, चाल ढाल, शादी ब्याह, खरीदो फरोख,
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होगी तो वो कहेगा कि ये मेरे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बताओ कि जिसकी जिंदगियों में नबी की एक भी सुन्नत नहीं होगी वो कैसे पहचानेगा कि ये मेरा नबी है, वो कैसे पहचानेगा। हर एक को पहचाना है, अमीर को भी, गरीब को भी, बड़े को भी और छोटे को भी, कोई इससे बच नहीं सकता, कोई बच नहीं सकता। हर एक इंसान का वारंट पैदा होने के साथ ही निकल चुका है, हर एक इंसान का कुल्लु नफ्सिन, ये वारंट पर लिखा होगा कुल्लु नफ्सिन राइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। हर एक के साथ, मोहल्ला में रहने वाला इंसान भी, झोपड़ी में रहने वाला इंसान भी, 5 लाख के बिस्तर पे सोने वाला भी और 2 पैसे की चादर पे सोने वाला इंसान, उसके साथ भी ये मसला पेश आने वाला है कि इस आदमी के बारे में आप क्या कहते हैं, बताओ। तो क्या नमाज सुनने वाले को ये सवाल के जवाब आएंगे? क्या नबी की सुन्नत के मजाक उड़ाने वाले को इस सवाल का जवाब आएगा? फरमाते हैं कि जिसकी जिंदगी में दीन होगा वो कहेगा कि ये मेरा रब अल्लाह है, ये आदमी, ये शख्सियत, ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और मेरा दीन ये इस्लाम है। और अगर जिंदगियों में दीन नहीं होगा, नमाजें नहीं पढ़ी होगी, अल्लाह के अहकाम को जिंदगी में नहीं लाएंगे, तो वो हर सवाल के जवाब में कहेगा हाय हाथ लादरी लादरी, मैं नहीं जानता। फिर अजाब कब्र शुरू हो जाएगा। और सवाल के जवाब आ गए तो फरिश्ते क्या कहेंगे? नम नम कद नईमिल उरुश, इस तरीके से अल्फाज है, तर्जमा उसका यह है कि सोजा इस तरह सोजा जैसे कि दुल्हन सो जाती है। आज हमारी जिंदगी के औकात की हम मुहासबा करें, बंदा उठता है, बड़े अपनी जिंदगी गुजारते हैं, नौजवान अपनी जवानियों में मस्त है, मोबाइल के साथ सुबह होती है, मोबाइल के साथ रात होती है, सुबह उठते ही पहला मोबाइल, सुबह उस रात को सोते वक्त आखिरी कम मोबाइल, हमारी जवानियां जाये हो रही है। नबी की जिंदगी के राय को भी हम अपनाने के लिए तैयार नहीं, राय के बराबर भी, मेरे भाइयों कैसे वास्ता होगा नबी का? तो वहां फरिश्ते फरमाएंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको नहीं मालूम इन लोगों ने आपके जाने के बाद क्या काम किए थे। इसलिए मेरे भाइयों, ये बयान इसलिए नहीं होता है कि जुमा का वक्त गुजर जाए और हम बाद में निकल गए कहेंगे मौल साहब आज बहुत झड़ा, ये बरू बेकार, मौल साहब ने भी कोई ताकत नहीं झड़वा में, तो अल्लाह ने हुक्म से। इसलिए मेरे भाइयों, ये हमें लम्हे फिक्रिया है हमारे लिए, हमारी जिंदगी का हम रुख सही करें, हमारी जिंदगी का रुख सही करें। एक तरफ आप हम हालात को देखें, सख्त से सख्त हालात करवट ले रहे हैं, एक हालात खत्म नहीं होते हैं और दूसरे हालात आकर खड़े हो जाते हैं। हम दौरे कयामत में हैं, कुर्बे कयामत के में, कयामत के करीब जमाने में हम जिंदगी गुजार रहे हैं, एक फितने के बाद दूसरा फितना, दूसरे फितने के बाद तीसरा फितना। आज फ्रांस में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इहानत की जा रही है, पूरी दुनिया में एक अजीब तरह का शोर मचा हुआ है। हम उस पर अफसोस करें ये तो है ही, बजा है और हर ईमान वाले का फर्ज है, लेकिन हम हमारी जात पे भी अफसोस करें कि उन्होंने वो कार्टून बना के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है तौहीन की थी, और हम तो नबी की उम्मत और मुसलमान होकर हमने नबी की कितनी सुन्नतों की मजाक उड़ाई। हम जितना उसको कहें इतना मुहासबा अपनी जात को करें कि उससे ज्यादा मलामत का मुस्तहिक तो मैं हूं कि मैंने कितनी नमाज छोड़ के नबी का दिल दुखाया, मैंने पड़ोसियों का हक जाये करके नबी का कितना दिल दुखाया। इस तरह अपनी जिंदगी का मुहासबा करें। इसलिए मेरे भाइयों, हर आदमी, मैं और आप सब मोहताज है हिदायत के, सब मोहताज है। मैंने तो सीरत नबी की एक छोटी सी झलक इस 20-25 मिनट में आपके सामने रखी है। हमें इससे सबक ये हासिल करना है कि हम नबी की जिंदगी को अपनी जिंदगी में लाए, अपनी जिंदगी में लाए। अल्लाह पाक ने तोबा के दरवाजे बंद नहीं कर दिए कि आज तक तुमने गुनाह किया अब तुम्हारी तोबा नहीं, ऐसा तो कहीं नहीं है। जब सूरज इस तरफ से निकलेगा तो